रायपुर की मौसम बिगड़ते ही मुझे सर्दी खांसी हुई। हम हैं ही आयुर्वेद डॉक्टर। एक चाय चम्मच सितोफलादी चूर्ण में 1 चम्मच शहद को मिलाकर सेवन किया। साथ में खांसी भी है तो वासारिष्ठ सिरप 4 ढक्कन लेकर संभाग पानी मिलाकर लगातार 3 दिन तक पिया। और अब मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हूँ भैया। ध्यान रहे ये दोनों दवाइयाँ मैंने खाना खाने के बाद ही लिया है। आपकी उम्र के अनुसार आपके लिए डोज अलग-अलग होगी। बिना डॉक्टर के परामर्श के कोई भी दवाइयाँ बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि सबकी रोग की स्थिति अलग-अलग होती है। यदि आपको आयुर्वेद में चिकित्सा करवानी है, तो बिल्कुल स्वागत है शासकीय आयुर्वेद चिकित्सालय महाविद्यालय रायपुर छत्तीसगढ़ में। बाकी आप कमेंट करके बताइए आप किस बीमारी से इस वक़्त गुज़र रहे हैं